नमस्ते, राधे राधे, जय श्री कृष्ण। हमारे यूपी में बसंत पंचमी को कढ़ी और मीठी फुलौड़ी बनाई जाती है। एक बार ज़रूर ये रेसिपी देखकर बताइएगा कैसा बना है। एक बार आप लोग भी बनाइएगा। धन्यवाद। राधे राधे। कितनी हसरत है हमें तुमसे दिल लगाने की, पास आने की, तुम्हें जिंदगी में लाने की। मैं दिल की बात भला कैसे। सब्सक्राइब और लाइक ज़रूर कीजिएगा। सब्सक्राइब लाइक करेंगे तभी तो हम समझ पाएंगे कि आज कहाँ से आप लोग वीडियो भी देख रहे हैं।